मुझे राइट शोल्डर में और इधर हिप में थोड़ा सा प्रॉब्लम था एक्सरसाइज करते में। दर्द था मसल, काफी? हाँ, मसल पेन था। मसल पेन था, दर्द था, है ना उसमें? अभी कैसा लग रहा है आपको ट्रीटमेंट के बाद? मुझे 5 डेज हो गए हैं यहाँ पर आते आते, हम्म, और मतलब काफ़ी बेटर हो गया है। काफी बेटर हो गया, मतलब काफी आराम।